अभी हमें ये देखना है कि ये खांसी कब सीरियस होती है, कब हमें डॉक्टर को दिखाना चाहिए और इसको ज़्यादा सीरियस लेना चाहिए। अगर आपकी खांसी के साथ साथ अगर आपको बुखार भी हो रहा है या आपका वज़न बग़ैर वजह के कम हो रहा है या आपको भूख नहीं लग रही या आप बहुत सी थकावट महसूस करते हैं, तो ये खांसी आप इस डॉक्टर के दिखाना चाहिए आपको। अगर आप स्मोकर हैं और उस आपके खांसी का जो जैसे स्मोकर्स कफ हैं, अगर उसका कैरेक्टर बदल गया है या उसमें बहुत सी बलगम का रंग बदल गया है या कभी आपके खांसी के साथ आपको खून आना शुरू हो गया है या खांसी के साथ साथ आपके चेस्ट में दर्द भी हो रहा है, तो उस वक्त भी हमें डॉक्टर के पास जाना चाहिए। ज़रूरी आप डॉक्टर को दिखा दें। कभी कभार आपकी आवाज़ तक बदल जाती है, जो कि खांसी के साथ कभी खांसी की वजह से बदलती है और कभी किसी और वजह से बदलती है, जो कि खांसी का मूजब भी होता है। तब भी आपको एक डॉक्टर को ज़रूर दिखाना होगा। तो ये कुछ चीज़ें हैं कि आपको खांसी, जिसे हम रेड फ्लैग कहते हैं, कि अगर आपके खांसी के साथ खून आना शुरू हो गया है, आपका वज़न कम होना शुरू हो गया है, आपको बुखार है रात के वक्त, आप बहुत सी थकावट महसूस करते हैं या आपका सांस फूलना शुरू हो गया है, तब आपको डॉक्टर को दिखाना होगा। कभी ये भी होता है कि रात के वक्त खांसी बहुत बढ़ जाती है कि आप सो नहीं पाते, उस वक्त भी आपको डॉक्टर को दिखाना चाहिए, डॉक्टर से मशवरा करना चाहिए।